Hello children, how are you all? I hope you all are fine. Today we shall read sound of vowels. आज हम vowels की sound के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में टोटल कितने वोवेल्स होते हैं? 5। कौन से 5 वोवेल्स होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। ये 5 वोवेल्स हमारी इंग्लिश अल्फ़ाबेट में होते हैं। तो आज हम इन वोवेल्स की साउंड के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम साउंड ऑफ वोवेल ए के बारे में पढ़ेंगे। लेट्स स्टार्ट। अ कैट इज ऑन द मैट। कैट कहाँ पर है? मैट के ऊपर है। नेक्स्ट, द कैट हैज़ अ बैग इन हर हैंड। और कैट के हैंड में एक बैग है। सो स्टूडेंट्स, आप यहाँ देख सकते हैं इन वर्ड कैट यहाँ पर वोवेल ए है। तो वोवेल ए के अकॉर्डिंग CAT साउंड करता है कैट। हियर वोवेल ए है मैट में, तो अकॉर्डिंग टू वोवेल ए MAT साउंड करता है मैट। लाइकवाइज इन बैग ए वोवेल है तो BAG साउंड करेगा बैग। एंड इन हैंड ए वोवेल है HAND हैंड साउंड करेगा हैंड। नाउ रीड दीज वर्ड्स। Here A is vowel in between all words. MAN man, RAN ran, FAN fan, CAN can, PAN pan. HAT hat, BAT bat, CAT cat, MAT mat, FAT fat. TAB tab, JAB jab, CAB cab, DAB dab, and LAB lab. BAG bag, TAG tag, LAG lag, WAG wag, RAG rag। तो बच्चों, आप देख सकते हैं कि वोवेल ए से हमारे वर्ड्स की साउंड ऐसी होती है। तो आज हमने पढ़ा साउंड ऑफ वोवेल ए। कल हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवेल ई। थैंक यू।